आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये बजट गेमिंग पीसी में क्या क्या कंपोनेंट्स है जो मैंने खुद इसे बिल्ड किया है। तो आपको मैं बताता हूँ कि इसमें पहला मदरबोर्ड जो मैं यूज़ किया हूँ वो है जेब्रॉनिक्स का 945 और उसमें मैंने प्रोसेसर जो यूज़ किया है वह इंटेल कोटो डुओ। और इसमें जो रैम मैंने यूज़ किया है वो DDR3 वो है। मैंने 2 स्लॉट में 2 GB का यूज़ किया है। उसके बाद इसमें हम आते हैं ग्राफिक कार्ड। मेन यही है गेमिंग पीसी ग्राफिक कार्ड। ये है जोटैक एनवीडिया जी फोर्स जो कि 1 GB का है। और उसके बाद ये फुल कैबिनेट, अब जैसे देख रहे हैं फुल कैबिनेट। ये कैबिनेट का मार्केट में मैंने जो लिया था ये इसका प्राइस है आपका 700। आप इसका आगे का देख सकते हैं कैबिनेट का। आप देख सकते हैं कि ये कैबिनेट गेमिंग के लिए ये परफेक्ट दिखती है। उसके बाद जो मैं यूज़ किया हूँ वो हार्ड ड्राइव। ये जो हार्ड ड्राइव है ये है 320 GB का, जो कि इसका मार्केट में वैल्यू इसका भी है 1200 रुपीज़ नया में सीगेट का। आपको मैं प्राइस बताता हूँ हर कंपोनेंट का जो मैंने लिया था। मदरबोर्ड जो है वो है 2500। आपको हार्ड डिस्क का मैंने प्राइस बता ही दिया था 1200। और DVD ड्राइव ऑप्शनल, आपको लगाना है तो लगाइए, मैंने तो लगाया है क्योंकि मुझे ज़रूरत पड़ती है। उसका रैम का प्राइस जो है आपका दो GB का मैंने 2 रैम लगाया है, 1400 का है मार्केट प्राइस। प्रोसेसर का इंटेल कोटो डुओ है, उसका भी मार्केट प्राइस है अभी 450 रुपीज़ जो यहाँ है। उसके बाद हम आते हैं मेन कंपोनेंट ग्राफिक कार्ड का प्राइस पे। जो ग्राफिक कार्ड का प्राइस है वो है 2000 रुपीज़। वैसे कैबिनेट का मैंने आपको प्राइस बता ही दिया। फिर आप देख सकते हैं कि ये जो इसका मैं आपको गेम प्ले का एक वीडियो में आपको अपलोड करके दिखाऊंगा कि इसमें गेम प्ले कैसा होता है। तो और अधिक जानकारी के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। और अब मेरे को सजेस्ट करिए मैं किस चीज़ पे वीडियो बनाऊं ताकि आपको उसके बारे में जानकारी मिल पाए। धन्यवाद दोस्तों मेरे वीडियो देखने के लिए।